अब जैसे हमने वीज पढ़ा जो कि एक म्यूजिकल साउंड है, वैसे ही होता है स्ट्राइडर। ये भी एक म्यूजिकल साउंड होती है। लेकिन इस म्यूजिकल साउंड में और वीज के म्यूजिकल साउंड में फर्क होता है, और अंदर ये म्यूजिकल साउंड प्रोड्यूस क्यों हो रही है उसमें भी फर्क होता है। जो वीज होती है वो स्मॉल एयरवे से होती है, मतलब हमारे नोज, पैरानेजल साइनस, ट्रेकिया, लेरिंग्स, फेरिंग्स सब क्रॉस करके, ब्रोंकस क्रॉस करके, जब एल्वुलाई के लेवल पे और एल्वुलाई के पहले एल्वुलर डक्ट और छोटे छोटे जो ब्रोंक्यूल्स होते हैं उसके लेवल पे जब कंस्ट्रक्शन हो जाता है एयरवे का, मतलब एयरवे छोटा हो जाता है, तब वीज प्रोड्यूस होती है। और स्ट्राइडर प्रोड्यूस होता है अगर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में किसी भी रीजन से रेस्पिरेटरी ट्रैक पतला हो जाए। मान लो ये रेस्पिरेटरी ट्रैक है और ये स्पाज्म में जाएगा, मतलब कंस्ट्रिक्ट कर जाएगा, तो ये प्रोसेस मोस्टली होता है लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में और इससे वीज प्रोड्यूस होती है। लेकिन अगर ये ही एयरवे छोटा नहीं हुआ लेकिन इसके अंदर कोई फॉरेन बॉडी आके फंस गई, छोटा बच्चा है उसने छोटा सा कंचा या बॉल निगल लिया और वो यहां गले में आके फंस गया, फॉरेन बॉडी लेरिंग्स में आके फंस गई, तो एयरवे तो छोटा हुआ, तो सीटी जैसी म्यूजिकल आवाज जैसी आवाज सुनाई देगी। तो इस रीजन से जो होता है म्यूजिकल साउंड प्रोड्यूस, उसे बोलते हैं स्ट्राइडर। ये जो म्यूजिकल साउंड है ये हाई पिच्ड होता है और ये भी कंटिन्यूस होता है। तो ये लाउड होता है, हाई पिच्ड होता है और कंटिन्यूस होता है। और ये किन किन रीजंस या किन किन क्लिनिकल कंडीशन में मिलता है? पहला तो हो गया अगर लेरिंग्स में इडिमा हो, लेरिंजियल इडिमा। दूसरा है अगर एपिग्लॉटिस का इन्फ्लेमेशन हो, जैसे बोलते हैं एपिग्लोटाइटिस। और तीसरा होता है फॉरेन बॉडी। इन कंडीशंस में स्ट्राइडर सुनाई देता है। स्ट्राइडर में एक चीज और याद रखना जरूरी है कि जब आप स्टेथोस्कोप लंग्स के ऊपर रखेंगे तो ये इतना जोर से सुनाई नहीं देगा, लेकिन अगर वही स्टेथोस्कोप आपने ट्रेकिया पे रख दिया तो ये ज्यादा अच्छे से सुनाई देगा। और अगर वीज सुनना है तो वीज ट्रेकिया पे सुनाई नहीं देगी, वीज लंग्स में सुनाई देगी। मतलब लंग्स में आप नीचे के पोर्शन या फिर बैक में नीचे के पोर्शन पे रखेंगे लंग्स के ऊपर तो वीज सुनाई देगा। तो ये सुनाई देता है अगर हम लोग स्टेथोस्कोप ट्रेकिया पे रखते हैं, अगर ऑस्कल्टेट करते हैं ट्रेकिया पे, और ये मोस्टली इंस्पिरेशन में ज्यादा लाउड सुनाई देता है। वीज जो होता है वो मोस्टली एक्सपिरेशन में सुनाई देता है या इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन दोनों में सुनाई दे जाता है।